मामला। कप सिरप मामले में सुप्रीम कोर्ट में याचिका दाखिल की गई है। सुप्रीम कोर्ट से मामले की सीबीआई जांच की मांग की गई है। सुप्रीम कोर्ट के रिटायर्ड जस्टिस की निगरानी में जांच हो। कप सिरप पीने से कई राज्यों में बच्चों की मौत का मामला अब सुप्रीम कोर्ट तक पहुंच गया है। सुप्रीम कोर्ट में जनहित याचिका दायर की गई। सुप्रीम कोर्ट से मामले की सीबीआई जांच कराने की मांग की गई है। मामले की जांच के लिए सेवानिवृत्त सुप्रीम कोर्ट जज की अध्यक्षता में राष्ट्रीय न्यायिक आयोग या विशेषज्ञ समिति गठित करने की मांग की गई है। याचिकाकर्ता ने कहा है कि आरोपी कंपनी द्वारा बनाई गई सभी दवाओं की बिक्री और वितरण पर तत्काल रोक लगा दी जाए। केंद्र सरकार और सीडीएससीओ को देश भर में सभी सिरप आधारित दवाओं की डीजी और ईजी जांच कराने का आदेश दिया गया। याचिकाकर्ता ने दलील दी है कि बार बार बच्चों की मौत के बावजूद सरकारें ठोस कदम नहीं उठा रही और ये मामला जनजीवन संविधान के अनुच्छेद 21 जीवन के अधिकार और सार्वजनिक स्वास्थ्य सुरक्षा से जुड़ा हुआ मामला है।